सो गाइस, जैसा कि हम लोगों ने आपको दिखाया, हमने ये न्यू प्लांट्स इंस्टॉल किए थे। डिफरेंट तरह की चीज़ें हमने इसमें रखी, लेकिन जैसे कि हमने सोचा था, ये वाला प्लांट बन गया ऐसा। देखें, ये तो एग्जैक्टली बिफोर एंड आफ्टर हमारे पास नज़र आ रहा है। और उसके अलावा हमने यहाँ पे पालक और मेथी टाइप डिफरेंट ग्रीन वेजिटेबल्स भी यहाँ पे रखे, ताकि ये थोड़ा सा हेल्दी फूड ले सकें, तो इन्होंने वो खाया। बट आई एम अमेज्ड कि ये और ये हमने ये प्लांट इसलिए रखा था कि ये नहीं खाएंगे, बट इन्होंने क्या हरकत किया वो आपके सामने। ये बैठी है सारी मखलूक।